الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله أجمعين الطيبين والطاهرين كل ما ذكره الذاكرون وكل ما غفل عن ذكره الغافلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مدنی فیز شروع ہو چکا تھا پچھلے ٹرن پہ ہی, اور ہم نے یہ دیکھا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ میں کس طرح انٹری ہوئی, اور مدینہ میں آپ کی انٹری سے پہلے قبا میں جو آپ کا قیام ہوا تھا, اور وہاں جو آپ نے مسجد کی تعمیر کی, اور وہاں جو آپ نے یعنی قبا سے نکل کے بنو سلمہ کے علاقے میں جو جمعہ کی نماز پڑھی تھی, اور پھر جمعہ کے آداب, اور پھر مدینہ میں جو داخل ہوئے ہیں, پھر وہ جگہ کا تعین جو آپ کی اونٹنی قصوا نے کیا تھا جس مقام پہ وہ رک گئی تھی, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے معمور ہے نا, تو وہ جگہ کا تعین ہوا تھا جس پہ آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے, جسے ہم مسجد نبوی کے نام سے جانتے ہیں. جس مقام پہ قصوا رکی تھی, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جس مقام پہ رکی تھی, اس سے سب سے قریب تر جو گھر تھا وہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کا تھا, اور یہ بنو نجار قبیلے سے ان کا تعلق تھا. میری وائس سلو آ رہی ہے سب لوگوں کو یا صرف ایک انسان کو؟ چلیے میں کنٹینیو کرتا ہوں, تو اگر سبھی کو سلو آ رہی ہے تو بتا دیں. چلیے وائس از کلیئر, ٹھیک ہے. تو بنو نجار قبیلے سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کا تعلق تھا, اور بنو نجار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دور کی رشتہ داری تھی, جو میں نے پچھلی دفعہ کلیئر کیا تھا کہ حضرت ہاشم جو تھے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا, انہوں نے بنو نجار کی خاتون سے نکاح کیا تھا, اور اسی خاتون کے ذریعے جو ہے حضرت عبد المطلب پیدا ہوئے تھے. اور بعد میں جب ہاشم کا انتقال ہو گیا تھا تو عبد المطلب یعنی یثرب کے اندر ہی مدینہ کے اندر ہی اپنی ابتدائی بچپنا جو ہے انہوں نے وہیں گزارا تھا. پھر بعد میں حضرت مطلب جو ہاشم کے بھائی تھے, عبد المطلب کے چچا تھے, وہ آئے تھے اور یثرب سے عبد المطلب کو لے گئے تھے مکہ میں, اور پھر عبد المطلب کی جو یعنی ان کی لائف کے جو امپورٹنٹ واقعات تھے وہ تو بہت پہلے ہی آپ کے سامنے آ چکے ہیں. تو اس اعتبار سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نانہیال ہوا وہ قبیلہ جس قبیلے کے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرد تھے, اور جس گھر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جو ہے وہ قیام کو اختیار کیا ہے, جیسا کہ پچھلی دفعہ میں نے بیان کیا تھا, ٹھیک ہے نا. تو اب ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے ہاں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ قیام کیے ہوئے تھے, تو کتنی مدت قیام کیا؟ 7 مہینے, 7 منتھس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ایوب کے ہاں قیام کیا. تو حضرت ابو ایوب رضی اللہ عنہ کے ہاں قیام کے دوران جو ہے بہت سے واقعات پیش آئے ہوں, اس میں سے دو جو ہے میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اچھا, ایک آن اے سائڈ نوٹ میں بتا دوں کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 مہینے قیام کیا تھا وہاں, تو آپ کو بہت کلوزلی آبزرو کرتے تھے, تو انہیں سے مروی روایت جو ہے وتر کی نماز کے تعلق سے جو آپ سنن ابی داؤد وغیرہ میں ایک روایت پڑھتے ہیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا ہے نا کہ وتر کی نماز جو ہے وہ 1 رکعت بھی ہے, 3 بھی ہے, 5 بھی ہے, 7 بھی ہے. تو یہ روایت جو منقول ہے حضرت ابو ایوب انصاری سے منقول ہے, ابو داؤد میں یہ حدیث آپ کو مل جائے گی. اور چونکہ ابو داؤد چونکہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی مروی روایت جو ہے یعنی اہمیت کا درجہ رکھتی ہے, کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بہت کلوزلی آبزرو کیا. سارے صحابہ کی مرویات اہم ہوتی ہیں, لیکن جن اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بہت قریب سے دیکھا ہوتا ہے ان کی مرویات کو اگر سند کے اعتبار سے سب برابر ہوں تو ان کی مرویات جو جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت قریب سے دیکھا ہے ان کی مرویات کو ایک درجہ فوقیت حاصل ہوتی ہے دوسری روایتوں کے اوپر. یہ ایک سائڈ پوائنٹ ہے, اس پہ آپ جو ہے زیادہ ابھی دماغ نہ لگائیں اگر آپ کو معلوم نہیں ہے, بس یوں سمجھ لیجئے کہ اس تعلق سے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت منقول ہے, ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. تو ابو ایوب سے منقول کے ساتھ جو واقعات ہوئے ہیں ان میں سے دو واقعات آج آپ کے سامنے شارٹ دو چھوٹا واقعہ بیان کروں گا, جس سے یہ پتہ چلے گا کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کا جو ڈیڈیکیشن تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے وہ کتنا زیادہ تھا. ایک روایت جو ہے حضرت قاضی ابو یوسف, قاضی ابو یوسف کو کون نہیں جانتا ہے, ان کی کتاب ہے الذکر والدعاء, الذکر والدعاء,
उनकी बहुत मशहूर किताब है और ये बहुत पुरानी किताब है, यानी कह लीजिए कि ये बुखारी मुस्लिम से पहले की किताब है, ये मुसनद अहमद वगैरह से पहले की किताब है, ये मुसन्नफ इब्ने अभी शैबा और मुसन्नफ अब्दुलरज़ाक से पहले की किताब है ना, यानी जितनी भी मशहूर अहादीस की किताबें आप अभी जानते हैं उनसे पहले की ये किताब है। अज़्ज़िक्र व दुआ, काजी अबू यूसुफ किनके स्टूडेंट हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के स्टूडेंट हैं। तो ये उस ज़माने की, ये आप समझ लीजिए कि मुग़त्ता इमाम मालिक के ज़माने की किताब है, ये बहुत कदीम किताब है, हदीस में बहुत अर्ली पीरियड की किताब है। उसमें ये वाक़ मेंशन होता है अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु का, कि मैं रिवायत पढ़ के ही आपको सुनाता हूँ कि अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ उतरे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकान के निचले हिस्से में ठहरे, यानी दो मंजिला मकान था, उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निचले हिस्से में थे और मैं और अय्यूब की माँ, यानी मैं और मेरी बीवी जो है वो ऊपर वाली मंजिल में थे, यानी टू फ्लोर में, नीचे में यानी ग्राउंड फ्लोर पर कह लीजिए कि रसूलुल्लाह सल्लम है और उसके ऊपर जो है वो अबू अय्यूब और उनकी वाइफ है। इससे एक और चीज़ पता चली कि दो फ्लोर के मकान भी मदीने के अंदर होते थे, लेकिन वो उस तरह के आलिशान नहीं होते थे जैसे हमारे यहाँ होते हैं, कच्चे ही होते थे, लेकिन मल्टी फ्लोर मकानात का कॉन्सेप्ट था उस जमाने में। आगे फरमाते हैं कि रात को मैंने अपनी बीवी से कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊपर क़याम फरमाने के ज़्यादा हकदार हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मलाइका आते हैं, यानी फरिश्ते आते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही का नुज़ूल होता है, ठीक है ना। इस ख्याल से मैं और मेरी बीवी रात भर नहीं सो सके कि हम ऊपर हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे हैं। अच्छा, ये ज़रा गौर करने की बात यह है कि सहाबा की अंडरस्टैंडिंग जो थी ना, सहाबा का इल्म का जो फहम था ना, वो मैकेनिक नहीं होता था, वो रोबोटिक नहीं होता था। क्यों कह रहा हूँ मैं ये बात, क्योंकि जिस वक्त अबू अय्यूब को ये ख्याल आया रज़ी अल्लाहु अन्हु, उस वक्त वो ये भी तो कह सकते थे ना कि मैं इस वक्त इस तकलीफ़ का मुकल्लफ़ नहीं हूँ, क्यों, क्योंकि मुझे ख्याल अभी आया है और इस चीज़ का ख्याल मुझे पहले नहीं आया था, और अभी रात में पोजीशन चेंज करना मुमकिन नहीं है, लिहाजा मेरे लिए एक वैलिड उज़्र है, यानी अगर बिल्कुल स्ट्रिक्टली लीगल टर्म्स में देखा जाए तो अगर अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु वहाँ पे सोए रहते तो कोई उन पर गुनाह थोड़ी होता ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की तंबीह की थी कि तुम मेरे से ऊपर नहीं रह सकते क्योंकि मेरे ऊपर वही का नज़ूल होता है, फरिश्तों का नज़ूल होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तंबीह नहीं की। अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के दिल में भी ये ख्याल दिन की हालत में नहीं आया, रात में आया, बिल्कुल आधी रात में आया। उस वक्त अगर वो मैकेनिक और रोबोटिक अंदाज़ में ये कह देते कि भाई हम इसमें हमारी क्या गलती है, कल सुबह होगी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात कर लेंगे, और हम और आप यानी हम और आप अगर होते और हमारा और आपका इल्म जो है, यानी हम में से अक्सर लोगों को तो इल्म भी नहीं होता, लेकिन अगर जिन लोगों को इल्म भी होता है वो स्ट्रिक्टली लीगल सेंस में चीज़ों को देखते हैं, ये चीज़ हराम, ये चीज़ हलाल, ये चीज़ जायज़, ये चीज़ जायज़ नहीं। इस सिचुएशन में अगर ये प्रॉब्लम हो जाएगी तो फौरन जो है वो इसके लिए एक्सक्यूज़ शरीयत में मौजूद है, हम कभी भी उस चीज़ को उससे उठ के नहीं देख पाते हैं। लेकिन सहाबा जो दीन का सबसे बेहतरीन फहम रखते हैं, हराम और हलाल को सबसे ज़्यादा समझने वाले हैं, शरीयत के मिजाज को सबसे बेहतर तरीक़े से जानने वाले हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बराह रास्त तलक्की उन्होंने इल्म को किया है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिस्मानी और रूहानी फैज़ान हासिल किया, इसके बावजूद वो जब उनके जहन में कोई ख्याल आता था दीन के मामले में तो वो उनको बेचैन कर देता था, वो उसमें एक्सक्यूज़ तलाश नहीं करते, यानी बिल्कुल वैलिड सी बात थी ना कि अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु ये सोच के सो जाते कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, कल सुबह देख लेंगे, अभी तो ये मेरे लिए एक वैलिड उज़्र है, वैलिड एक्सक्यूज़ है, जैसा कि हम और आप करते। लेकिन ये सारे इल्म और फहम के बावजूद ये जो बेचैनी थी और ये जो शिद्दत तज़ीम थी वो अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु और उनकी वाइफ को रात भर सोने नहीं दिया, ठीक है ना। आगे फरमाते हैं कि मैं और मेरी वाइफ जो है वो रात भर सो नहीं सके। सुबह मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये माजरा अर्ज़ किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नीचे का मकान मेरे लिए ज़्यादा आरामदा है, और क्योंकि मेरे पास लोग वगैरह मिलने आते रहते हैं तो हर बार जो लोग आएँ उनके लिए ऊपर चढ़ पाना जो है वो मुश्किल होगा, हर तरह के लोग आते हैं, बीमार भी आते हैं, बूढ़े भी आते हैं, और कमज़ोर लोग भी आते हैं, फिर नौजवान भी आते हैं, शादीशुदा भी आते हैं, हर तरह के लोग आते हैं, तो मेरे लिए ये मुश्किल होगा कि मैं ऊपर चला जाऊं, और लोग सुबह शाम जो है मेरे पास आते रहते हैं, और मेरे लिए ज़्यादा इत्मीनान और आराम का है कि मैं नीचे ही रहूं। इससे एक और चीज़ पता चलती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेजा तकल्लुफ़ नहीं करते। दूसरी चीज़, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए रेस्पेक्ट का नोशन जो था ना वो शैलो नहीं था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटी छोटी बातों को उतनी अहमियत नहीं देते थे, यानी जब व्हेन इट कम्स टू
उनकी पर्सनल इज्जत की। सहाबा जहाँ एक तरफ इज्जत व तज़ीम में बहुत ज़्यादा शिद्दत अख्तियार करते थे, वहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं अपनी शिद्दत, अपनी इज्जत और अपनी तज़ीम में किसी ऐसी चीज़ को तवज्जो नहीं देते थे जो हकीकत में तवज्जो के लायक ना हो, ठीक है ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात कह दी तो अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु को बहरहाल वापस लौटना पड़ा, क्योंकि अब हुक्म की मुखालफत भी नहीं कर सकते। ये वाक़या हो गया। अब इसके बाद कुछ अरसा गुजरने के बाद एक और वाक़या हुआ जिसको इब्ने हिशाम ने नकल किया, और मैं पहले बता चुका हूँ कि इब्ने हिशाम में जितनी भी मरवियात हैं, जितनी भी रिवायतें हैं, वो अक्सर व बेशतर जो हैं इब्ने इसहाक़ से ली गई। इब्ने इसहाक़ इज़ वन ऑफ़ द मोस्ट ओल्डेस्ट सोर्स ऑफ सर्वाइविंग बुक ऑफ सीरा, यानी ये बिल्कुल इब्तदाई दौर में, यानी ताबईन और तबे ताबईन के दौर में ये जो है वो ये किताब वजूद में आई है, और इसकी तारीख मैंने पहले लेक्चर में बयान की थी, जब सोर्स ऑफ सीरा के बारे में हमने जो है फर्स्ट लेक्चर अगर आप रिविज़िट करेंगे तो वहाँ आप देख लेंगे। तो बहरहाल इब्न हिशाम और इब्न इसहाक वगैरह ने एक दूसरी रिवायत नकल की है जो बाद की है, यानी इस वाक़े के कुछ वक्त गुजरने के बाद। वो रिवायत अब मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ। एक रोज़ ऐसा हुआ कि ऊपर की मंजिल में, अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक रोज़ ऐसा हुआ कि ऊपर की मंजिल में पानी का एक बर्तन टूट गया, यानी अबू अय्यूब के घर में पानी का एक बर्तन टूट गया। हज़रत अबू अय्यूब रज़ियल्लाहु अन्हु को अंदेशा हुआ कि कहीं पानी टपक कर नीचे न गिर जाए। अब आप यानी कच्ची जो छतें होती हैं या जो उस तरीके से वेल कंस्ट्रक्टेड नहीं होती, उसमें पानी सीप कर जाता है ना, जानते हैं इस बात को आप। तो इस खदशे के तहत मुझे अंदेशा हुआ कि कहीं पानी टपक के नीचे ना चला जाए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नींद ना ख़राब हो जाए। इस बेचैनी और परेशानी में हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी बीवी को उठाया और कहा कि मुमकिन है कि ये पानी नीचे चला जाएगा, सीप कर जाएगा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नींद ख़राब हो जाएगी। तो इन दोनों ने यह फ़ैसला किया। बहुत शिद्दत थी, ठंड की रात चल रही थी और रेगिस्तानी ठंड आप जानते हैं बहुत शदीद होती है, जिस तरह रेगिस्तानी गर्मी बहुत शदीद होती है वहाँ की ठंड भी बहुत शदीद होती है। के बावजूद अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के पास एक लिहाफ था, उस लिहाफ को उन्होंने फाड़ा और पूरी रात जो है दोनों मियाँ बीवी लिहाफ को फाड़ते रहे और उससे जो है पानी को सोखने की और पोंछने की कोशिश करते रहे ताकि पानी का कोई खतरा जो है नीचे न जा पाए। इसके बाद फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाद रवायतों के अंदर आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म हुआ कि अबू अय्यूब इतनी ज़्यादा जो है वो कह लीजिए कि परेशानी झेल रहे हैं और ऊपर रहने की वजह से, तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिफ्ट हो गए। तो बाद रवायतों में आता है कि आप ऊपर शिफ्ट हो गए। फिर अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में एक और रवायत मनकूल है कि वो और उनकी बीवी जो है वो बीच घर में, यानी ऊपर के फ्लोर में बीच में नहीं सोते, एक बिल्कुल एक कोने में सोते थे और दूसरी दूसरे कोने में सोते थे, क्योंकि उनको ये अंदेशा होता था कि कहीं हमारा पैर कहीं बीच के इलाके में हो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म उसके नीचे ना हो जाए। तो बिल्कुल दीवार से सट के कोने में सोते थे ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्टली ऊपर ना हो, है ना। यानी कि इस दर्जे शिद्दत तज़ीम थी कि ये चीज़ें जिसमें तज़ीम ज़रूरी भी नहीं होती है, शरीयत ने मुकल्लफ नहीं बनाया इंसान को इस तरीके से तज़ीम करे, इसके बावजूद जो है वो मोहब्बत और शिद्दत तज़ीम का आलम यह था कि अपने ऊपर ऐसी मशक्क़तें बर्दाश्त करते थे जो ना फ़र्ज़ थी ना वाजिब थी, ठीक है ना। तो ये दो इंसिडेंट था अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिलेटेड। एक रिवायत में आता है कि 7 महीने जब अबू अय्यूब अंसारी के यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया तो कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता था जिस दिन जो है सुबह के वक्त 5-6 घरों के लोग खाना लिए हुए, पका हुआ खाना लिए हुए अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के दरवाज़े पर नहीं खड़े होते ताकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके खानों में से कुछ तनावुल फरमा दें। क्योंकि अहले मदीना का आप फिदाकाराना जज्बे को ज़रा गौर कीजिए कि उनके यहाँ तसव्वुर ये था कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे खानों में से थोड़ा सा भी खा लेते हैं, क्योंकि खाना तो प्रॉपर आप खा ही रहे थे हज़रत अबू अय्यूब के यहाँ, लेकिन अगर हमारे खानों में से एक दो लक़मा भी खा लेते हैं तो वो खाना जो है बाबरकत हो जाएगा, फिर हम अपने बच्चों को खाएँगे, ख़ुद भी उसमें से खाएँगे, इंशाल्लाह वो हमारे लिए शिफा होगा और वो हमारे लिए जो है दुनिया और आखिरत में नफ़ा का सबब हो जाएगा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट में हमारा बनाया हुआ खाना चला जाए तो ये भी सआदत की बात थी। तो इस तरीके से जो मोहब्बत होती है ना, मोहब्बत लीगल कायदे कानून की बहुत ज़्यादा पाबंद नहीं होती है, मोहब्बत जो होती है वो इसी तरीके से अपना इजहार करती है, वो लीगल डायमेंशन में फ़र्ज़ वाजिब और ज़रूरी गैर ज़रूरी की क़ुयूद से आज़ाद होती है ना। और सहाबा के अमल से हमें समझ में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उनकी मोहब्बत थी वो इन क़ुयूद से आज़ाद थी, है ना। तो आगे भी हम कई बार इन चीज़ों को गौर करेंगे।
चलिए अगला टॉपिक जो आज हम पढ़ने जाने वाले हैं वो है मस्जिद नबवी की तामीर, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में क़याम के बाद अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु के यहाँ जैसे ही पड़ाव डाला उसके बाद सबसे पहला काम जो किया है वो मस्जिद नबवी की तामीर का काम किया। तो मस्जिद नबवी की तामीर के लिए इससे पहले की ये बात समझ लीजिए कि ऐसा नहीं था कि मदीने के अंदर उससे पहले मसाजिद नहीं थी, यानी कुछ इलाके मखसूस थे जिसमें मुसअब बिन उमैर हो गए, असद इब्न ज़ुरारा हो गए, ये लोग कभी कभी नमाज़ें पढ़ाया करते थे, है ना, और कभी जमात से पढ़ते थे, कभी तनहा नमाज पढ़ते थे। तो ऐसे इलाके मदीने के अंदर मुख्तलिफ थे, यानी कई थे, एक दो नहीं, कई इलाके मदीने के अंदर, कई महलों के अंदर। इसके बावजूद जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए तो एक सेंट्रलाइज्ड मरकज़ की हैसियत से मस्जिद की बुनियाद रखी है। तो पता ये चला कि मस्जिद नबवी की बुनियाद जहाँ इबादत के लिए थी वहाँ एक सेंट्रलिटी ऑफ मुस्लिम उम्मा को इस्टेब्लिश करने के लिए भी थी, ठीक है ना, क्योंकि मसाजिद तो और भी थी ना। दूसरा इसका सबसे बड़ा पर्पज़ था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से जो इस मस्जिद की तामीर और जिसकी बुनियाद रखी जाए, अब जाहिर है उसकी जो मरकज़ी हैसियत होगी ना, उसकी जो उसका जो तकद्दस होगा आमतु सहाबा के निगाहों में, वो आम मसाजिद का नहीं हो सकता, है ना। तो अब चूंकि इस्लाम एक नए यूँ कह लीजिए कि मोड़ पे था, तो इंतहाई ज़रूरी थी ये बात कि एक ऐसे मरकज़ की तामीर की जाए जो न सिर्फ इबादत का मरकज़ हो बल्कि इस्लाम जिन भी मौजू को छूता है, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, चाहे वो इकोनॉमी हो, चाहे वो सोशल इशू हो, हर चीज़ का मरकज़ जो है वो मस्जिद हो जाए जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर किसी के लिए एक्सेसिबल हो, ठीक है ना। तो ये भी एक वन ऑफ द रीज़न था मस्जिद की बुनियाद रखने का, ठीक है ना। अच्छा, मस्जिद की तामीर कुछ यूँ हुई कि सारे सहाबा जितने भी मदीने के अंदर थे, जो भी उस मकाम पर मौजूद थे, जो भी आसपास के इलाके में थे, सब ने जो है वो उसकी तामीर में शमूलियत अख्तियार की। और तामीर यानी मस्जिद कैसे बनती थी कि वो यानी मिट्टी का गाढ़ा बनाया जाता था, फिर उसको जो है वो बाज़ दफ़ा आग पर सुखाया जाता था, बाज़ दफ़ा धूप में सुखाया जाता था, और फिर लेप के ज़रिए जो है एक के ऊपर एक साटा जाता था। तो इस तरीके से जो ओल्ड स्टाइल कंस्ट्रक्शन होता था बहुत ग्रैंड नहीं था, जैसे आप पर्शियन और रोमन सिविलाइजेशन में देखते हैं, उस तरीके की वर्ल्डली ग्रैंडनेस नहीं थी इसके कंस्ट्रक्शन में। लेकिन चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ तो उसमें शामिल था, तो ज़ाहिर है कि बरकत जो है वो बहुत ज़्यादा थी। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ जितने भी सहाबा शामिल थे वो भी बहुत जोश व खरोश के साथ जो है मस्जिद की तामीर में लगे हुए थे, किसी ने कोई भी जो है वो काम से पीछे नहीं हट रहा था। यहाँ तक के जोश का आलम ये हो गया था, बहुत से अशआर मनकूल हैं, जब सहाबा यानी जब मस्जिद नबी की तामीर कर रहे थे तो ज़ोर ज़ोर से शेर भी पढ़ रहे थे, क्योंकि शेर से क्या होता है, शेर और स्लोगन से क्या होता है, इंसान के अंदर जोश पैदा होता है और जोश से जो है वो काम करना आसान हो जाता है। तो ये चीज़ बिल्कुल जायज़ है इस्लाम के अंदर कि वक्ती जोश के बढ़ाने के लिए और काम में आसानी पैदा करने के लिए जो है कलेक्टिवली अशआर पढ़ा जाए या कलेक्टिवली कोई स्लोगन दिया जाए, जायज़ हदूद में रहते हुए, जिससे ओवरऑल मकसद जो है पूरा हो, ओवरऑल ऑब्जेक्टिव पूरा हो और मुसलमानों को मजबूती हो वक्ती तौर पे। जैसे जंगों में भी नारे हुआ करते थे सहाबा कराम के, मुख्तलिफ स्लोगन्स होते थे, आगे जब हम जंगों का तज़किरा करेंगे तो उसमें फिर सेपरेटली बयान करेंगे इन इशूज़ को। तो इस मौके पे भी हम देखते हैं कि अंसार और मुहाजरीन जो है मिल मिल के मस्जिद नबी की तामीर कर रहे थे और अशआर पढ़ रहे थे। खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चूँकि बनस नफीस शामिल थे इस तामीर में, तो ये चीज़ मज़ीद सहाबा के हौसले को बढ़ाने के लिए का सबब थी, क्योंकि अगर सिर्फ सहाबी तमाम सहाबा भी शामिल होते तो भी ये चीज़ जो है उनके लिए बहुत यानी पूरे जोश खरोश से पूरी ईमानदारी से काम करते, लेकिन चूँकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल थे तो मज़ीद लोग जो है इसमें जोश खरोश से शामिल थे। एक साइड पॉइंट यहाँ ये भी नोट करते चलिए, एक से एक साइड पॉइंट यहाँ ये भी नोट करते चलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लीडरशिप जो थी ना, वो कुर्सी पे बैठ के हुक्म देने वाली नहीं थी। अगरचे आप कुर्सी पे बैठ के अगर हुक्म देते तो आपका हक था, यानी सबसे ज़्यादा तख्त पे बैठने का कोई हकदार था तो मोहम्मद रसूलुल्लाह थे, अल्लाह ताला की बेहतरीन तख्लीक है, तमाम फरिश्ते जो हैं वो आपसे अदना मरतबे के हैं, तमाम इंसानियत जो है वो आपके मुकाबले में यानी कि कोई हैसियत नहीं रखती। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मौजूद है कि अना सैयदु वलद आदम वला फ़ख्र, कि मैं तमाम औलाद आदम का सरदार हूँ और इसमें कोई फ़ख्र या बात यानी फ़ख्रिया तौर पर नहीं कह रहा। इस मानी की बहुत सारी अहादीस मनकूल हैं, यानी सबसे ज़्यादा कुर्सी पर बैठ के आराम कुर्सी पर बैठ के हुक्म देने का कि अगर कोई हकदार थे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इसके बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लीडरशिप का जो मॉडल है वो ऐसा है कि आप
जितना सहाबा से एक्सपेक्ट करते थे उससे ज़्यादा खुद करते थे। अगर आप 10 चीज़ें करते थे तो सहाबा को 4 चीज़ों का हुक्म देते, ठीक है ना। यही वजह थी कि जब सहाबा को 4 चीज़ों का हुक्म दिया जाता था तो सहाबा भी 6 काम करते थे। कोई सवाल अगर है, शायद कोई हैंड रेज कर रहे हैं, तो अगर कोई सवाल ऐसा है कि आप उसको लास्ट में पूछ सकते हैं तो वो लास्ट के लिए बचा के रखिए। तो ये जो लीडरशिप मॉडल है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो कुछ यूँ था कि आप अगर 10 काम करते थे तो 4 का हुक्म देते थे दूसरों को, यानी अगर आपको 4 चीज़ों का हुक्म देना है तो आप खुद 10 काम करके दिखाते थे। और यही मॉडल है जिसकी वजह से जब सहाबा को 4 चीज़ों का हुक्म दिया जाता था तो सहाबा 6-7 काम करते थे, यानी ओवरऑल बहुत प्रोडक्टिव। कई लोग हाथ उठा रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम है क्या आवाज़ वगैरह में, या कोई सवाल ऐसा है जो बहुत ज़रूरी है यहाँ पे पूछना। चलिए, हो सकता है गलती से हो गया। चलिए तो आगे चलते हैं। हाँ, तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की लीडरशिप का एक एस्पेक्ट था, ठीक है। उन अशार में जो उस वक्त अंसार व मुहाजरीन पढ़ रहे थे, उनमें से एक ये भी है कि यानी कि कलेक्टिवली वो पढ़ रहे थे कि लइन कुइदना व नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यअमलू लिज़ाका मिन्नल अमल अलमुज़ल्लिल, के हम बैठे रहें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम करते रहें तो ये अमल जो है हमारा, ये बहुत ही गुमराह कुन अमल होगा हमारा। यानी अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम में मशगूल और हम बैठे रहें तो ये बहुत ही जो है कह लीजिए कि बहुत ही गुमराह कुन अमल होगा हमारा, लिहाजा चाहिए कि हम भी काम करें। इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी आपके सामने है। वल्लाही इज़ वी सिट डाउन एंड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ वर्किंग देन दिस फ्रॉम अस इज़ अ वेरी शेमफुल मैटर, ठीक है। अब कलेक्टिवली कोई कुछ अशार पढ़े जाते हैं तो उससे एक जोश पैदा होता है, तो ये भी एक रीज़न था, ठीक है। मस्जिद नबी की तामीर के सिलसिले में उसकी ज़मीन के ताल्लुक से चंद बातें हैं जो मैं आपके सामने पढ़ के ही सुना देता हूँ, ठीक है। ये जो जिस जगह ऊँटनी बैठी थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उसवा, उसी जगह जो है मस्जिद की तामीर हुई। और इससे पहले भी उस जगह में कभी कभी असद इब्ने ज़ुरारा, असद इब्ने ज़ुरारा कौन है बताइए, याद कीजिए कौन है, साद इब्ने माज के कज़न थे, ठीक है ना। और यहीं मुसाब बिन उमैर जो हैं वो मेहमान बन के ठहरे हुए थे। तो असद इब्ने ज़ुरारा वॉज वन ऑफ द मोस्ट अर्ली अनसार, है ना, ये वन ऑफ द मोस्ट अर्ली एसाइलम की वक्त, ठीक है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ नहीं दिलाए थे तो उस वक्त भी जो है वो ये मुसाब बिन उमैर वगैरह को इन्होंने अपने यहाँ ठहराया हुआ था। फिर बैत अकबा में भी सबसे पहले बैत करने वालों में से असद इब्ने ज़ुरारा थे। तो ये भी बसा अवकात उस इलाके में उस ज़मीन पे नमाज़ पढ़ाया करते थे मस्जिद नबी की तामीर से पहले भी, ठीक है। ये जो ज़मीन थी वो दो यतीमों की थी जिनका नाम था सहल और सुहैल। सहल और सुहैल ये दो भाई थे, दो यतीम थे, इनकी ये ज़मीन थी। ये ज़मीन आमतौर पर खजूर सुखाने वगैरह के लिए और लेप और गाढ़ा वगैरह बनाने के लिए इस्तेमाल होती थी। तो ये इन दो यतीमों की थी और ये दो यतीम जो हैं वो असद इब्ने ज़ुरारा की ही किफ़ालत में, यानी असद इब्ने ज़ुरारा के ही प्रोटेक्शन में दो यतीम थे। तो इस ज़मीन में खजूरें वगैरह सुखाई जाती थी, जैसा कि बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद वगैरह में रिवायत मनकूल है, ठीक है। इस ज़मीन में कुछ मुशरिकीन की पुरानी कब्रें भी थी और कुछ पेड़ भी थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेड़ जो है वो कटवा दिए और मुशरिकीन की कब्रों को उखाड़ के दूसरी जगह ट्रांसफ़र करवा दिया ताकि ज़मीन जो है मुकम्मल तौर पे पाक हो जाए, और उस पेड़ से निकलने वाली लकड़ी वगैरह को भी मस्जिद की तामीर में इस्तेमाल कर लिया। तो हज़रत आयशा और हज़रत उरवा बिन ज़ुबैर भतीजे हैं हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के। और बहुत सी रिवायतें अगर आप देखें मुग़त्ता इमाम मालिक में या इबन शिहाब अज़ज़ूरी रज़ी अल्लाह अन्हु, जो बहुत बड़े मशहूर मुहद्दिस हैं, उनकी भी कई मरवियात जो हैं वो उरवा बिन ज़ुबैर से ही और फिर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कनेक्ट होती है। तो इन दोनों से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दो यतीमों से कीमत देकर यह ज़मीन ख़रीद ली थी। वो दो यतीम पहले तो इस कीमत लेने को तैयार नहीं थे, उन्होंने कहा था कि अल्लाह के रसूल, हम ये जो ज़मीन है वो आपको तोहफे में देना चाहते हैं। लेकिन चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छी तरीके से जानते थे कि किसका तोहफ़ा कब कबूल करना है, यानी अगर कोई अमीर इंसान तोहफ़ा दे रहा है तो उस तोहफे देने के पीछे अमीर इंसान का कोई बुरा मकसद नहीं है, तो फिर उसके तोहफ़ा को कबूल कर लिया जाए। बसा औकात अमीर लोग जो तोहफ़ा देते हैं तो उसके पीछे कुछ और रीज़न होता है कि उनकी बात मान ली जाए या दूसरे स्ट्रेटेजिक एडवांटेज, उस सूरत में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तोहफे नहीं कबूल करते। हाँ, कोई गरीब इंसान तोहफ़ा दे रहा है, मोहब्बत में दे रहा है और उससे उस गरीब इंसान का कोई नुकसान नहीं हो रहा, तो आप बड़ी मोहब्बत से वो तोहफ़ा कबूल कर लेते।
लेकिन इस केस में क्या हुआ कि आपने तोहफा नहीं कबूल किया क्योंकि ये यतीम बच्चे थे और इनको ओवरऑल नुकसान हो जाता है इससे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कीमत देकर 10 दीनार की उस कीमत पे ये ज़मीन खरीद ली, ठीक है ना। इमाम ज़ोहरी से रिवायत है कि मूसा बिन उकबा की रिवायत है इमाम ज़ोहरी से। मूसा बिन उकबा कौन है? ये सबसे अर्ली सीरत निगार हैं, सबसे अर्ली सीरत निगार, यानी ये बिल्कुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के जस्ट बाद के हैं और इन्होंने जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुज़वात पे और सीरत पे सबसे पहली किताब जो है लिखी थी, ठीक है। बाद में इब्न इसहाक़ वगैरह ने अपनी सीरत में और तबकात इब्न साद वगैरह ने इस किताब को अपनी किताब में इंक्लूड कर दी, ठीक है। और बहुत सारी सीरत की किताबों में ये मूसा बिन उकबा की जो रवायतें हैं वो मौजूद होती हैं, ठीक है। ज़मीन हासिल करने के बाद ज़मीन को साफ़ किया गया, कपड़े उखाड़ दी गई और दूसरी जगह शिफ्ट कर दी गई, खजूर के दरख्त काट कर उनके तनों को मस्जिद के सुतून के लिए इस्तेमाल किया गया, खजूर के पत्तों की छत डाल दी गई, कुछ ईंटें और गाड़े से दीवारें तामीर कर ली गईं और खाली ज़मीन का फ़र्श रहने दिया गया। बाद में जब बारिश से कीचड़ होने लगी तो कच्चे फ़र्श पर कंकरियाँ बिछा दी गई, क्योंकि कंकरियाँ जो होती हैं वो मट्टी को होल्ड करके रखती हैं, ठीक है। तो जब खजूर के पत्तों की छत के नीचे गर्मी सताने लगी तो ऊपर गारे की लिपाई कर दी गई और मस्जिद की इस तामीर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सब के साथ ईंटें और गारे ढोने का काम किया करते थे, ठीक है। तो ये थी मस्जिद की तामीर के सिलसिले में चंद बातें। एक रिवायत और मैं पढ़ूँगा मस्जिद की तामीर के सिलसिले में, वो है हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाहु अन्हु की रवायत। अनहुमा सही इनके लिए वर्ड है, अनहुमा, क्योंकि इनके वालिद भी जो हैं मुसलमान ही थे। अम्मार बिन यासिर का एक वाक़या आता है मस्जिद की तामीर के दौरान। अम्मार बिन यासिर जब यानी मस्जिद की तामीर के लिए पत्थर ढोया जा रहा था तो सहाबा एक एक पत्थर उठा उठा के अपने सरों पे लेके आते थे, अम्मार बिन यासिर दो पत्थर उठा के आते थे, एक कंधे पे एक, दूसरे कंधे पे दो। तो इसी तरह खूब जोश में जो है वो पत्थर उठा रहे थे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मार बिन यासिर को खूब दुआएं दी। थोड़ा वक्त गुजरने के बाद अम्मार बिन यासिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजरे तो ऐसे ही मजाक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अल्लाह के रसूल, देखिए ये लोग मुझे मारना चाहते हैं, खुद एक एक पत्थर उठा रहे हैं, मुझे दो दो पत्थर दे रहे हैं। यानी मजाक में ये बात, बेतकल्लुफाना माहौल जो है वो सहाबा कराम में था। ऐसा नहीं था कि सहाबा जो हैं वो दीनदार और अल्लाह ताला से डरने वाले और आखिरत कि हर वक्त जो है वो अपने जहन में उसकी हुजूरी को कायम करने वाले थे, तो इसका मतलब ये था कि वो मजाक नहीं करते थे। ये सारी बातें अपनी जगह थीं, खशियत और तकवा जो है सहाबा कराम के अंदर पहाड़ से ज़्यादा थी, इसके बावजूद आपस में बेतकल्लुफाना हंसी मजाक साबित है सहाबा कराम से। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है बाज़ कुतुब हदीस के अंदर कि सहाबा असहाब मोहम्मद एक दूसरे से मजाक करते थे और हंसते हंसते एक दूसरे के ऊपर लौट जाते थे। यानी इस तरह से मजाक करना, यानी बिल्कुल जिसमें फहश गोई शामिल ना हो, जिसमें कोई बेहुदा बात शामिल ना हो, ये एक दूसरे के साथ बेतकल्लुफाना मजाक करना जायज़ है और सुन्नत से साबित है, ठीक है ना। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बाज़ मौके पे मजाक करना साबित है और सहाबा भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बसा औक़ात बेतकल्लुफ़ी के आलम में मजाक कर देते, जैसा कि यहाँ अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ने कहा कि अल्लाह के रसूल ये लोग मुझे मारना चाहते हैं, खुद एक पत्थर उठा रहे हैं और मुझे दो दो पत्थर दे रहे हैं, ठीक है ना। इस पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और कहा कि वैहका या अम्मार। ये एक यूं कह लीजिए कि एक फ्रेज़ है, इसका लिटरल मतलब होता है कि तुम्हारी बर्बादी हो, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अरब जो है आम तौर पे इसको प्यार के सेंस में भी इस्तेमाल करता था। ये डिपेंड करता है किस कॉन्टेक्स्ट में ये बात किससे बात की जा रही है, उससे पता चलता है कि इस वर्ड का क्या मतलब। तो मजाक में भी ये बात कही जाती है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं ऐ सुमैया के बेटे, ये लोग तुम्हें नहीं मारेंगे बल्कि तुम्हें एक ऐसा गिरोह मारेगा, कत्ल करेगा जो अल्फ़ीअतुल बागिया होगा, यानी एक अ ग्रुप हु हैज़ ट्रांसग्रेस्ड, अ ग्रुप हु हैज़ क्रॉस द लिमिट ऑफ अल्लाह। तो तुम्हें एक ऐसा बागी गिरोह कत्ल करेगा, तुम्हें ये लोग कत्ल नहीं करेंगे। तो इस पे नबी अम्मार बिन यासिर ने रज़ी अल्लाहु अन्हुमा ने ये बात मजाक के तौर पे कही थी, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी बात कही जो एक हिस्टोरिकल रियलिटी बनी, और इससे एक थियोलॉजिकल बेनिफिट भी निकलता है, वो भी मैं आपके सामने बयान करूँगा। एक मिनट।
जी, तो अमार बिन यासिर के बात के जवाब में जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात कही उससे दो बातें समझ में आती हैं। एक कि जो अमार बिन यासिर रजी अल्लाह अनहुमा की मौत किसी जंग में होगी और जो कौम इनको कत्ल करेगी वो हक पे नहीं होगी। अमार बिन यासिर रजी अल्लाह अनहुमा का इंतकाल जो है जंगे सिफीन में हुआ 37 हिजरी में, जब हज़रत अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह अनहु की फ़ौज का मुकाबला हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह अनहुमा की फ़ौज से हुआ। ठीक है ना, उस वक्त मामला ये हो गया था, कुछ तारीखी बातें हैं। बहरहाल हज़रत मुआविया रजी अल्लाह अनहुमा और मुआविया रजी अल्लाह अनहु और हज़रत अली में इख्तलाफ हुआ, जिसके नतीजे में जंग हुई, जंग सिफीन फैसला कुन जंग थी। हज़रत अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह अनहु फतह याब हुए, खलीफा बरहक थे वो, और हज़रत अम्मार बिन यासिर जो हैं वो इन्हीं की तरफ से थे, यानी अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह अनहु की तरफ से जंग लड़ रहे थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया था कि ऐ अम्मार बिन यासिर, तुम्हें बाकी लोगों को हर पत्थर उठाने का एक अजर मिलेगा, तुम्हें हर पत्थर उठाने का दो अजर मिलेगा, क्योंकि तुम दो पत्थर उठा रहे हो एक ट्रैवल में, एक चक्कर में, और तुम्हारा आखिरी खाना जो होगा ज़मीन पर वो दूध होगा। तो जंग सिफीन में भी अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अनहु की उम्र 93 ईयर्स थी तभी वो जंग में शामिल थे। 93 ईयर्स, इमेजिन, हम लोग 40 क्रॉस हो जाएँ और अगर कोई भारी काम करने की बात आए तो हम फिर यानी उससे पीछे हटने लगते हैं, लेकिन 93, ही वॉज 93 ईयर्स ओल्ड। ऐसा नहीं है कि वो ऐसा ज़माना था कि 93 ईयर का आदमी बहुत सेहतमंद होता था, जैसा अभी ज़माना है वैसे ही ज़माना था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एवरेज उम्र वही थी जो अभी है, वो तब भी वही थी। लेकिन हम देखते हैं कि 93 साल की उम्र में भी जंग में शामिल थे, जैसे अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ से थे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ रवायतों में आता है कि जिस फ़ौज में अम्मार बिन यासिर होंगे वो अक़रबू इलल हक़ होगी, यानी हक़ के ज़्यादा करीब होगी। तो इससे पता ये चलता है कि हज़रत अली और हज़रत मुआविया रजी अल्लाह अन्हुमा के दरमियान जो जंग हुई थी उसमें हज़रत अली जो है वो हक़ पे थे। अलबत्ता अहले सुन्ना का ये मौक़िफ़ है और बिल्कुल इस्टेब्लिश्ड ये अंडरस्टैंडिंग है कि सहाबा के इख्तलाफात पे ज़्यादा ज़बान दराजी ना की जाए, अपने मर्तबे और मुकाम को समझा जाए और अपनी हैसियत को मद्देनज़र रखते हुए कलाम किया जाए, है ना। यानी बड़े बड़े उम्मत के उलेमा ने इस मामले में खामोशी को अख्तियार करने को लाजिम कहा है। तो जहाँ हम ये बात कहते हैं कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु हक़ पे थे और वो ज़्यादा हक़ के करीब थे, वहीं हम ये बात भी कहते हैं कि मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु भी मुअज़्ज़ज़ सहाबी हैं, काबिल क़द्र हैं, उनसे इज्तिहादी ख़ता हुई और इस मामले में वो ख़ता पे थे। इसके बावजूद उनकी तज़ीम है, उनकी अपनी इज़्ज़त है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ उनका जो मकाम है वो है अपनी जगह। हाँ, ये भी अपनी जगह सही है कि अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की फ़ौज हक़ पे थी, उनका कौल और उनका नारा हक़ पे था और वो ज़्यादा दर्जे में बुलंद हैं मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के मुकाबले में, लेकिन तमाम सहाबा मजमूई तौर पे हमारे नज़दीक काबिल इज़्ज़त हैं और काबिल तज़ीम हैं। ठीक है ना, तो ये एक शॉर्ट थियोलॉजिकल पॉइंट है जो इस हदीस से निकल के सामने आता है। और ये भी निकल के सामने आता है कि सहाबा की जंगों में जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में फितने रूनमा हुए उसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ही हक़ पे थे, ठीक है, और वही खलीफ़ाए बरहक़ थे। आगे चलते हैं, तो मस्जिद नबवी के तामीर के सिलसिले में चंद बातें थीं जो आपके सामने आईं, इस वाक़े से भी चंद थियोलॉजिकल पॉइंट सामने आया। एक और बात जो मस्जिद के तामीर के सिलसिले में मैं आपके सामने चाहता हूं कि आप नोट करें वो ये है कि गौर करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में आने के बाद सबसे पहला अमल क्या किया मस्जिद की तामीर। अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना घर भी नहीं बना था, यानी 7 महीने तक आपने दूसरे के घर में रहना गवारा किया लेकिन मस्जिद की तामीर में कोई डिले नहीं किया। तो पता ये चला कि इस्लाम में मस्जिद की जो मरकज़ी हैसियत है, इस्लाम के इज्तिमाई निज़ाम में जो मस्जिद की मरकज़ी हैसियत है, ये खुल के और उभर के सामने आती है। बहुत से जो रोशन ख्याल तबका है या इंटेलेक्चुअल जो अपने आप को समझते हैं वो मस्जिद की अहमियत को बहुत कम कर देते हैं, उनको ये लगता है कि मस्जिद बस जो है वो इबादत की चीज़ें हैं, आप चले जाइए बहुत अच्छी बात, नहीं जाइए कोई कोई बात नहीं, अपने घरों में नमाज़ पढ़ लीजिए। लेकिन ऐसा नहीं है, यानी कि जिस महल्ले के अंदर मस्जिद हो उस मस्जिद में रेगुलर और फ्रिक्वेंट विज़िट करना हर मुस्लिम मर्द की जिम्मेदारी है कि वो इज्तिमाई तौर पे अपने कम्युनिटी से कनेक्टेड रहे और एक सेंट्रलिटी को मेंटेन करके रखे, है ना, एक इज्तिमाईत और एक कम्युनल फीलिंग को, एक कम्युनिटी वाली फीलिंग को मेंटेन करके रखे। वरना क्या होता है कि जब इंसान, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अकेले, जिस तरह अकेले भेड़ को देख के भेड़िया उस पर हमला कर देता है, उसी तरह अकेले मोमिन को देख के शैतान उसके ऊपर मुसल्लत कर दिया जाता है। बात रिवायतों के अंदर आता है कि जिस इलाके में 3 लोग मौजूद हों और वहाँ जमात का क़याम नहीं होता हो तो उन 3ों पर शैतान को मुसल्लत कर दिया जाता है। तो मस्जिद की बड़ी अहमियत है, मस्जिद की सेंट्रलिटी और उसकी मरकज़ियत को समझें, उसमें रेगुलर जाना अपने ऊपर ज़रूरी समझें।
ठीक है, कभी कभार इंसान नहीं जा पाता है कुछ मजबूरी की वजह से, कुछ ऑक्यूपेशंस और कुछ रिस्ट्रिक्शंस की वजह से, लेकिन मस्जिद से फ्रिक्वेंट विजिट को, खासतौर पर मर्द हैं, हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में औरतों का भी इंतज़ाम होता था, लेकिन चलिए किसी वजह से अगर औरतों का इंतज़ाम नहीं है सेपरेटली, तो मर्दों के लिए तो कम से कम ये इंतहाई ज़रूरी है कि वो मस्जिद को रेगुलर विज़िट करें और उससे ताल्लुक़ को मेनटेन करके रखें, मस्जिद के इमाम और मुअज़्ज़िन से कनेक्टेड रहें, ठीक है। दूसरी चीज़, मस्जिद जो है वो सिर्फ और सिर्फ इबादत का घर नहीं थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, इसमें कोई दो राय नहीं है कि मस्जिद का प्राइम मकसद इबादत है। एक चीज़ होती है प्राइम मकसद और एक चीज़ होती है यानी सब्सिडियरी यानी ऑक्सिलरी मकासद। तो प्राइम मकसद तो मस्जिद का ये है कि अल्लाह ताला की इबादत की जाए, नमाज, जिक्र और तिलावत के लिए प्राइम मकसद तो ये। लेकिन दूसरा सबसे अहम मस्जिद का मकसद था वो तालीम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दर्स की मजालिस जो हैं वो सजाया करते थे, सहाबा कराम की दर्स की मजालिस मस्जिदों में सजती थी, ठीक है। कुरान का दर्स, हदीस का दर्स और फ़िक़ही मसाइल की तालीम और तरबियत का जो इंतज़ाम है वो मस्जिद के अंदर होता था। तीसरी चीज़, आर्मीज़ यानी इस्लामिक आर्मीज़ जितनी होती थी, फ़ौज जितनी तैयार की जाती थी, वो सब की सब मस्जिद से रवाना की जाती थी, गोया कि मस्जिद की पॉलिटिकल सेंट्रलिटी भी। चौथी चीज़, किसी को कोई ज़रूरतमंद होता था, उसको किसी चीज़ की ज़रूरत होती थी और वो अपनी कोशिश के बावजूद अगर ज़रूरत नहीं पूरी कर पाता था तो मस्जिद में जाके अपनी ज़रूरत को मेंशन करता था, अपनी प्रॉब्लम दर्ज कराता था और फिर उसकी ज़रूरत मस्जिद से पूरी की जाती थी। पाँचवीं, कोई शख्स अगर किसी के पास सदका का माल होता था, उसे सदका देना होता था, तो मस्जिद में जाके जमा कर देता था कि मुझे ये पैसा सदका करवाना है, जो भी मुस्तहिक आए उसको दे दिया जाए। बाज़ रवायतों के अंदर, अबू दाऊद वगैरह के अंदर आता है कि सहाबा कराम जब खजूरें पक जाती थी अंसार मदीना की, तो अपनी ताज़ा खजूरें लाके मस्जिद में टांग दिया करते थे कि कोई ज़रूरतमंद भूखा इंसान हो तो इसमें से आके खा ले, ठीक है ना। बाज़ सहाबा के बारे में आता है कि वो जब खजूर के फल उतारते थे तो रास्ते में ना जानबूझ के खजूर की फल को खूब हिलाते हुए ले जाते थे ताकि रास्ते में कुछ खजूरें गिर जाएं। कुछ लोग होते हैं जो मांग नहीं सकते आपसे, उनको बुरा लगेगा, उनकी भूख की शिद्दत होने के बावजूद वो आपसे मांग नहीं सकते, सहाबा इस चीज़ को रियलाइज़ करते थे, लिहाजा वो खजूर गिराते हुए रास्ते में जाते थे ताकि जब अंधेरा हो जाए तो वैसे ही लोग जिनको मांगने में ख़राब लगता है वो चुपचाप से वो खजूरें उठा के खा लें। तो ये यानी आप देखें कि कितनी ज़हानत के साथ, कितनी अकलमंदी के साथ, कितनी शराफत और वक़ार के साथ नेकी की जा रही है, देखें। और यानी हल्केपन और शैलोनेस के साथ भी, किसी को दो रुपए आपने दे दिया और फिर उसको 10 बातें सुना दी और किसी दिन उसने आपको अगर पलट के जवाब दे दिया तो फिर आप भी जो है वो गुस्से हो गए कि क्या एहसान फरामोश आदमी है, हमने तो 100-150 इसको दिया था और 500 दिया। अपनी की हुई नेकी को आप तो बर्बाद कर रहे हैं, एक तो बहुत छोटी नेकी करते हैं और ऊपर से उसको बर्बाद कर देते हैं। सहाबा कराम का नेकी का तरीका किस तरह होता था कि छुपा के वो काम करते थे और फिर वो अल्लाह से डरते रहते थे कि क्या पता हमने गलत कर दिया, क्या पता हमने हमारी नेकी अल्लाह के यहाँ कबूल होना। बंदे की नेकी तभी कबूल होगी जब उसके अंदर ये खौफ मौजूद हो कि अल्लाह क्या पता मेरी नेकी कबूल होना, ठीक है ना। पाँचवीं, छठी चीज़, मस्जिद जो है वो एक कम्युनिटी की हैसियत भी रखती थी, निकाह होता था, बसाओकात शेर व शायरी भी जो है सहाबा कराम आपस में मस्जिद में कर देते थे। जब तक कोई फजूल गोई ना हो मस्जिद के अंदर या इबादत करने वालों को डिस्टर्बेंस ना हो, हर वो एक्ट जो कम्युनिटी को जोड़ने का काम करे, हर वो एक्ट जो तालीम और तदरीस का काम करे, वो सारे के सारे मस्जिद के अंदर जायज़ हैं। शर्त ये है कि उसमें कोई बेहुदा बात ना हो, उसमें कोई गलत बात ना हो, खालिस पैसा बनाने की और खालिस दुनियावी बिल्कुल बात ना हो, बल्कि उसमें यानी अगर दुनियावी बात भी हो तो उसमें मकासद इस्लामी, ठीक है ना। चौथी चीज़ ध्यान रखने की है कि उसमें इतनी ज़ोर से बात ना की जाए कि दूसरे लोग जो इबादत और जिक्र में मशगूल हैं उनको डिस्टर्बेंस हो। इन सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए मस्जिद की हैसियत जो है वो सिर्फ इबादती नहीं है, सोशल भी है, पॉलिटिकल भी है और इकोनॉमिकल भी है, ठीक है ना। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद के मॉडल से ये बात समझ में आती है। और मस्जिद की जो सेंट्रलिटी है, मस्जिद में सहाबा सोते भी थे, असहाब 70 से ज़्यादा सहाबी ऐसे थे जो मस्जिद के अंदर उनका उठना बैठना था, ठीक है, जिनका कोई घर नहीं होता था, जिनका कहीं कोई क़याम की जगह नहीं होती थी, वो मस्जिद में रहते थे, ठीक है। तो मस्जिद वॉज ओपन टू ऑल, एक्सेसिबल टू ऑल। इसमें शर्त ये एक कंडीशन है जो बहुत से लोग ये बात सुनते हैं तो फिर वो एतराज़ करते हैं कि हमारी मस्जिद जो है रात में क्यों नहीं खोली जाती और हर किसी को क्यों नहीं आने दिया जाता, रात में ठहरने क्यों नहीं दिया जाता। आज के ज़माने में जब आप अहले शिर्क और अहले कुफर के दरमियान रह रहे हैं तो वो मस्जिद को नुकसान पहुँचा सकते हैं बहुत से ज़रिए से, है ना। वो मस्जिद में कुछ ऐसे एक्टिविटीज़ कर सकते हैं जिससे फिर मस्जिद के ज़िम्मेदारान के ऊपर जो है वो फिर बातें आ जाएँ। तो इस
बात को पेश नज़र रखते हुए जो है मस्जिद बंद की जाने लगी हैं अब पिछले 10-15 सालों से, यानी हम लोग जब छोटे थे तो तब मस्जिद बंद नहीं होती थी, लेकिन अब 10-15 सालों से ये चीज़ें होने लगी हैं कि मस्जिदों को रात में बंद कर दिया जाता है और हर वक्त ओपन एंड एक्सेसिबल टू ऑल नहीं रखा जाता है। इसकी भी अपनी हिकमत है, लेकिन चूंकि सहाबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर और मदीने में वो वक्त जो था वो पूरा का पूरा जो है वो मरकज़ी इस्लामी रियासत का वक्त था, तो उसमें ये चीज़ ईज़िली एक्सेसिबल टू ऑल थी। ठीक है, फिर बीमारों का इलाज भी मस्जिदों के अंदर होता था, ज़ख्मी जो जन्म हो जाते थे उनकी मरहम पट्टी के लिए भी मस्जिद के अंदर ही एक कॉर्नर था। तो पता ये चला कि मस्जिद जो है वो बहुत ही यूं कह लीजिए कम्युनिटी सेंटर की हैसियत रखती थी विद द सेंट्रलिटी ऑफ इबादत जिक्र एंड तिलावत, ऑब्वियसली दैट शुड नॉट लीव आवर माइंड। दैट बीइंग सेड, इंशाल्लाह ताला यहीं पे मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। मस्जिद नबी की तामीर हमने पढ़ ली, उससे रिलेटेड वाक़या पढ़ लिया, मस्जिद की अहमियत और उसका रोल पढ़ लिया, अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु के दो वाक़े को पढ़ लिया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीने का क़याम जो है धीरे धीरे करके अब आगे बढ़ रहा है इंशाअल्लाह ताला। इसके बाद जो अगला हमारा लेक्चर होगा वो अज़ान के सिलसिले में बात करेंगे कि अज़ान किस तरह शुरू की गई, और फिर मस्जिद नबी के आसपास जो है घर वगैरह बनाए गए, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ रिश्तेदार, अबू बकर सिद्दीक के कुछ रिश्तेदार जो मक्के के अंदर थे उनको किस तरह बुलाया गया और कौन कौन लोग थे जो आए और किन के साथ आए, और भी बहुत सारी बातें हैं जो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ब्रदरहुड कायम किया था वो भी अगली दफ़ा पढ़ेंगे। फिर एक दस्तूर मदीना जो है वो भी जो 47 पॉइंट्स हैं जिसको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ मदीना कहते हैं वो भी तैयार किया गया था, बुखारी वगैरह में इसकी रवायतें मनकूल हैं, वो भी तैयार किया गया था, उसमें क्या क्या पॉइंट्स थे, वो लीगल उनकी क्या हैसियत है, वो सारी बातें जो इंशाअल्लाह ताला हम अगले लेक्चर्स में और उसके बाद के लेक्चर्स में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो है वो इस मजलिस को कबूल फरमाए, और जो इसमें ख़ता हो गई, जो गलत बात हमारे मुंह से निकल गई, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशाए शरीयत के मुताबिक नहीं है, अल्लाह ताला उसको माफ़ कर दे, हमारे जहनों से उसको गायब कर दे, और जो सही बात निकल गई अल्लाह ताला उस पर अमल करने वाला, उसका सही फहम हमारे अंदर पैदा फरमाए, उस पर अमल करने वाला बनाए, और ये सारी चीज़ें हमारे दिलों के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, तआज़ीम और तौक़ीर और आपकी इत्तेबा का जज्बा पैदा करने का सबब बन जाए। आमीन या रब्बिल आलमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।